नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Redmi 9A Sport है या कोई और मॉडल है Redmi का, तो यहाँ पे आप साउंड चेंज कैसे कर सकते हैं नोटिफिकेशन का। तो नोटिफिकेशन साउंड चेंज करने के लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे चले जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर लेना है। नोटिफिकेशन पे जाने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। एक तो चूज़ लोकल रिंगटोन, अगर आपने डाउनलोड कर रखा है वो, या फिर जो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड मिलते हैं आपके फ़ोन में वो, या फिर आप लव, टॉप, पार्टी ये सब कैटेगरी वाइज भी चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे अलग अलग रिंगटोन्स हैं। तो मैं यहाँ पे चूज़ लोकल रिंगटोन पे क्लिक कर लूँगी। तो यहाँ पे फाइल मैनेजर वगैरह में से जहाँ पे डाउनलोड कर रखा है उस पर जाके आप एक बार उसे सेलेक्ट कर लेंगे और ओके कर देंगे, तो वो आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा आपके रिंगटोन वाले सेक्शन में। तो अभी बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये वाला लगा है, तो अभी ये हमने ऐड किया है ना माय रिंगटोन्स पे, तो इसको आप अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। नोटिफिकेशन के लिए सेट नहीं है, टेक्स्ट मैसेज के लिए, तो ये आप सेट कर लेंगे। तो हम नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन का बेल बन जाएगा। यहाँ पे मैसेज का बेल आइकन है, यहाँ पे नोटिफिकेशन का आइकन। तो ये नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई हो चुका है। अगर आपको ये रिंगटोन काफ़ी लंबी लगती है तो यहाँ पे जो शॉर्ट वाले होते हैं ना, जैसे ये वाला, ये अप्लाई कर लेंगे। ये आपके प्री इंस्टॉल्ड होते हैं जो आपको सिस्टम की तरफ से दिए जाते हैं। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।